सो गाइस देखो कावासाकी निंजा आ रहा है। निंजा भाई कावासाकी निंजा। गाइस व्हाट्सअप, कैसे हो आप? सो वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। सो आज के ब्लॉग में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कावासाकी निंजा। सो जो जाएगा भाई हमारे रोड से, तो पीछे रहा हमारा रोड भाई, बहुत ही मस्त भरी रोड। देखो पीछे रहा हमारा रोड, ठीक है। तो भाई इस रोड से आज जाएगा कावासाकी निंजा। तो फुल स्पीड दिखाएगा आप लोगों को, पूरा मतलब सामने से दिखाएगा। मैं तो मतलब बहुत ही एक्साइटेड हूँ भाई देखने के लिए। सो गाइस चलो फिर लेट्स सी देखते हैं ना ब्लॉग। गाइस तो फाइनली मैं यहाँ पे पहुँच चुका हूँ भाई। देखो यहाँ पे देखो तो फॉग देखो, बहुत ही फॉग से पूरा रास्ता पूरा भर गया है। देखो पूरा अंधेरा हो गया है, पूरा फॉग इतना है कि यहाँ पे पूरा चारी साइड में पूरा फॉग है। और भाई देखते भाई बाइक यहाँ पे दिखेगा नहीं दिखेगा निंजा बाइक, ठीक है। तो भाई दिखेगा तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो भाई यहाँ पे मैं सुबह आ चुका हूँ अभी भाई, घड़ी का 6 बज चुका है यहाँ पे। सो देखते भाई कब आता है निंजा बाइक, ठीक है। तो आप लोगों को दिखाऊंगा। अब भाई यहाँ पे गाड़ी भी है, तो गाड़ी में साइड होना पड़ेगा तो सबसे पहले, ठीक है। तो भाई बहुत ही मजा आने वाला है आज के ब्लॉग में भाई, तो आपसे बने रहेगा नेक्स्ट लेवल, ठीक है। तो भाई इस रोड से आएगा निंजा बाइक, ठीक है। तो अभी नहीं आ रहा है, तो निंजा बाइक इस रोड से भाई आएगा फुल पावर भाई, बहुत ही फुल स्पीड से जाएगा अभी इस रोड से। रोड पूरा खाली है, यहाँ पे फॉग भाई बहुत ही है, देखो रोड पे फॉग बहुत ही है। तो इस रोड से जाएगा निंजा। भाई नेक्स्ट लेवल भाई, पूरे सामने से गया भाई, बहुत ही स्पीड था भाई। ठंड में भी भाई जा रहा है पूरा इतना तेज। लगेगा गाइस पूरा यहाँ से। तो बस सुबह में आ चुका हुआ, कुछ नहीं खाया हुआ है आप लोगों के लिए, आप लोगों को दिखाने के लिए यहाँ पे आ चुका हूँ। तो ब्लॉग अगर अच्छे लगे तो भाई लाइक कर देना, चैनल पे अगर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। तो भाई गाड़ी अभी आ रहा है, देखो बाइक तो कम टाइम में जा रहा है, पूरा 1 घंटा या 30 मिनट के भाई बाद ही गाड़ी जा रहा है बाइक, तो निंजा बाइक जा रहा है, ठीक है। और अभी यहाँ पे भाई रुके तो गाड़ी को आने तो फिर से दिखाऊंगा आप लोग। तो भाई तो देखिए इन लोगों को मतलब ठंड लग रहा है भाई, ठंड के मारे भाई ये सब हो जा रहा है, आहिस्ता आहिस्ता जा रहा है भाई, बहुत लेट से जा रहा है भाई। देखो यहाँ पे भाई ये तो रुक जाता भाई, यहाँ पे मतलब यहीं पे रुक जाता स्लो चल रहा है यहाँ पे, बाइक मतलब ज़्यादा जोर से नहीं चल रहा है और कम ही आ रहा है, ठीक है। देख सकते हो आप। तो उस साइड पे देखो गाड़ी वाड़ी सब रुक गया है भाई, रोड के सामने पूरा, रोड के मिडिल पे पूरा रुक गया है गाड़ी। अंदर जाएगा भाई इसलिए रुक गया है वहाँ पे। पूरा फॉग से भाई अभी नहीं काटा है, पूरा 9 बज चुका है यहाँ पे, अभी नहीं फॉग भाई नहीं गया है यहाँ पे। तो भाई यहाँ पे तो मैं अकेला हूँ और गाड़ी तो निंजा बाइक जा रहा है, लेकिन मैं बहुत ही टाइम बाद जा रहा है, ठीक है। तो जब जा रहा है पूरा एक साथ 3 4 5 6 जा रहा है, और जब आप नहीं जा रहे हैं पूरा 30 मिनट भाई, आधा घंटे के बाद जा रहा है भाई बाइक, ठीक है। तो मैं कब से मतलब यहाँ पर 2 घंटा हो गया भाई, अभी 2.5 घंटे होने वाला है, ठीक है। कब से भाई यहाँ पे रुका अभी। तो भाई अभी मतलब बहुत टाइम हो चुका है, तो यहाँ पर गाड़ी नहीं जाएगा, ठीक है। तो अभी भाई हम तो मतलब उस पार में चले जाना पड़ेगा, क्योंकि अभी मतलब गाड़ी तो लौट गया ना, तो गाड़ी में अभी उस पार से लौटेगा, ठीक है। जहाँ पे गए अभी गाड़ी उस पार से लौटेगा, तो अभी चलो गए वहाँ पे चलते थे उस रोड पे, तो उस रोड से भाई दिखाते हैं आप लोगों को। सो गाइस चलो रोड को क्रॉस करते हैं। तो भाई चलो अभी मतलब इस पार रोड से दिखाते हैं आप लोगों को। तो गाइस अभी तो मैं इस रोड पे आ चुका है, देखते हैं इस रोड से कितना गाड़ी जाता है, ठीक है। तो भाई गाड़ी से आ रहा है, बाइक आ रहा है, तो भाई देखते हैं कितना गाड़ी जाता है इस रोड से। साउंड बहुत लाउड है, बहुत लाउड भाई, मेरी आवाज़ नहीं दे रहा है, बहुत लाउड है, ओपी साउंड पूरे एक साथ 5-6 गया है भाई। तो गाइस भाई निंजा आ रहा है भाई, साउंड नहीं है यहाँ पे, पूरा खाली। बस भाई नेक्स्ट लेवल का भाई, नेक्स्ट लेवल का भाई साउंड था। ओ भाई फिर से मैं घूम गया वहाँ से, अभी आ रहा है भैया, फिर साउंड करेगा भाई, नेक्स्ट लेवल वाला साउंड करेगा। टेस्ट कर रहा था। तो भाई देखो फिर से निंजा आ रहा है, देखो फिर से निंजा आ रहा है, 2 निंजा बहुत तेज। मतलब ज़्यादा ट्रैफिक है ना, तो ट्रैफिक के लिए भाई यहाँ पे साउंड नहीं हुआ, अभी ज़्यादा स्पीड नहीं दिया, ठीक है। कैसे आ रहा है भाई साउंड, देखो भाई, ओ भाई
सो आई होप कि ये ब्लॉग आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगे, तो अच्छे लगे तो एक लाइक कर देना और चैनल पे अगर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके हमारे साथ रहना। तो ऐसे ऐसे ब्लॉग आप लोगों को मिलते रहेगा। और जैसे मुझे मतलब निंजा भाई जैसे पसंद है तो आप लोगों को भी पसंद है, मुझे पता है, लेकिन भाई मेरी तो हैसियत नहीं है अभी मुझे उसको बाई करने की, ठीक है भाई, बहुत टाइम लगेगा। सो आप सब सपोर्ट करो मुझे, इंशाल्लाह एक दिन भाई बाई करूँगा मैं, ठीक है। सो आप सबकी सपोर्ट की वजह से भाई सब कुछ होगा, ठीक है। सो भाई मुझे प्यार बरसाना, खाते पीते रहना मस्त। सो चलो गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर, टाटा और बाय बाय। अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।